अज 27 जुलाई है, दिन वीरवार है। पूरे पंजाब दे विच कल नूं फिर भारी मींह दा अलर्ट जारी किया गया। अज मालवे अते माझे दे विच कई शहरां दे विच मींह पैंदा देखिया गया। दरियावां दे विच फिर पानी दा पद्धर वध सकदा है, क्योंकि हिमाचल दे विच वी लगातार मींह पै रिहा है। हड़ां दे मसले ते पंजाब बीजेपी दे प्रधान सुनील जाखड़ ने राजपाल नूं मंग पत्र सौंपिया है, पंजाब सरकार नूं घेरिया है। अकाली दल दे यूथ विंग ने वी अज चंडीगढ़ दे विच हड़ां दे मसले ते पंजाब सरकार दे खिलाफ रोस मुजहरा किया, पुलिस दे नाल झड़प हुई। पंजाब दे विच सरकारी दफ्तरां दी हड़ताल खत्म हो चुकी है, अज तो कामकाज शुरू हो गया। तहसीलां दे विच तुसीं जा सकदे हो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अज किसानां नूं तोहफा दित्ता है, तां पंजाब दे मुख मंत्री भगवंत मान कल नूं जिहड़े कच्चे अध्यापक ने उहनां नूं तोहफा देणगे। यूके दे विच पिछले दिनी इस दुनिया नूं अलविदा कहण वाले सिख नौजवान अवतार सिंह खंडा ते केंद्र सरकार ने हाईकोर्ट दे विच जवाब दित्ता है कि भारतीय नागरिकता होण दा खंडा दा कोई सबूत साडे कोल मौजूद नहीं है, इस करके मृतक देह नूं भारत ਲਿਆਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਮਾਂ ਅਤੇ ਭੈਣ ਨੇ ਯੂਕੇ ਜਾਣ ਦੇ ਲਈ ਅਰਜ਼ੀ ਵੀ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਖੰਡਾ ਦੀ ਮ੍ਰਿਤਕ ਦੇਹ ਦਾ ਅੰਤਿਮ ਸੰਸਕਾਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਿਆ। ਮੋਹਾਲੀ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਹਥਿਆਰਾਂ ਦਾ ਵੱਡਾ ਸਪਲਾਇਰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਸੰਗਰੂਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹਾਦਸਾ ਵਾਪਰਿਆ ਹੈ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨ ਹਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿੱਗਣ ਨਾਲ ਦੋ ਸਫਾਈ ਸੇਵਕਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਮਨੀਪੁਰ ਕਾਂਡ ਤੇ ਹੰਗਾਮਾ ਲਗਾਤਾਰ ਜਾਰੀ ਹੈ। ਅੱਜ ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰ ਦੇ ਸਾਰੇ ਸਾਂਸਦ ਕਾਲੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾ ਕੇ ਸਦਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ, ਤਾਂ ਬੀਜੇਪੀ ਨੇ ਤੰਜ ਕਸਦਿਆਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕੱਪੜੇ ਕਾਲੇ ਪਾਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਵੀ ਕਾਲੇ ਨੇ। ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਦਾ ਖਾਲਸ ਟੀਵੀ ਦੇਖਣ ਵਾਲੇ ਦੇਸ਼ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਬੁਲੇਟਿਨ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਹਰਸ਼ਰਨ ਕੌਰ। ਅੱਜ ਦੇ ਖਾਸ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਬੁਲੇਟਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੱਸਾਂਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੰਜਾਬ, ਭਾਰਤ ਤੇ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਤਾਜ਼ਾ ਤੇ ਅਹਿਮ ਖਬਰਾਂ। ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਾਂਗੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਖਾਸ ਖਬਰਾਂ ਤੋਂ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੌਸਮ ਦੀ ਤਾਜ਼ਾ ਜਾਣਕਾਰੀ। ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੀਂਹ ਦਾ ਅਲਰਟ ਫਿਰ ਜਾਰੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਦਰਿਆਵਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਦਾ ਪੱਧਰ ਵਧਣ ਦਾ ਪੂਰਾ ਖਦਸ਼ਾ ਹੈ। ਕੱਲ੍ਹ ਯਾਨੀ ਕਿ 28 ਜੁਲਾਈ ਨੂੰ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਰਜ ਚਮਕ ਦੇ ਨਾਲ ਭਾਰੀ ਮੀਂਹ ਪੈਣ ਦਾ ਅਲਰਟ ਜਾਰੀ ਹੋਇਆ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅਗਲੇ 3 ਦਿਨ ਵੀ ਮੀਂਹ ਪੈਣ ਦਾ ਯੈਲੋ ਅਲਰਟ ਜਾਰੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਾਰੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੀਂਹ ਪੈਣ ਦੀ ਭਵਿੱਖਬਾਣੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਾਲਵੇ ਦੇ ਮਾਨਸਾ, ਬਠਿੰਡਾ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਹੁਣ ਤੱਕ ਮੀਂਹ ਪੈਣ ਦੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਮਿਲ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ। ਮਾਝੇ ਦੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ, ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ, ਪਠਾਨਕੋਟ, ਤਰਨ ਤਾਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਗਰਜ ਚਮਕ ਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਮੀਂਹ ਪਿਆ ਹੈ, ਭਾਰੀ ਮੀਂਹ ਪਿਆ ਹੈ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ 28 ਜੁਲਾਈ ਨੂੰ ਪੂਰੇ ਮੀਂਹ ਦੀ ਭਵਿੱਖਬਾਣੀ ਹੈ। ਹਿਮਾਚਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਲਗਾਤਾਰ ਮੀਂਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਦਰਿਆਵਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਵਧਣ ਦੀਆਂ ਸੰਭਾਵਨਾਵਾਂ ਨੇ। ਜਿਵੇਂ ਜਦੋਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਹਿਮਾਚਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਰੀ ਮੀਂਹ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਦਰਿਆ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਪੂਰੇ ਚੜ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਸਤਲੁਜ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਮਾਰ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਘੱਗਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪਾਣੀ ਵੱਧ ਜਾਂਦਾ। ਸੂਬੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਲੇ 5 ਦਿਨਾਂ ਦੌਰਾਨ ਵੱਖ ਵੱਖ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਹਨੇਰੀ ਤੇ ਅਸਮਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਜਲੀ ਕੜਕਣ ਦਾ ਮੌਸਮ ਬਣਿਆ ਰਹੇਗਾ। ਅਗਲੇ 7 ਦਿਨਾਂ ਦੌਰਾਨ ਸੂਬੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਤਾਪਮਾਨ 'ਚ ਕੋਈ ਵੱਡਾ ਬਦਲਾਅ ਨਹੀਂ ਆਵੇਗਾ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੜ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸਥਿਤੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ ਤਾਂ ਕਈ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਨੇ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਵੀ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹਾਲਾਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੂਝ ਰਹੇ ਨੇ। ਪੰਜਾਬ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸੁਨੀਲ ਜਾਖੜ ਬੀਜੇਪੀ ਦੀ ਕਮਾਨ ਸਾਂਭਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਐਕਸ਼ਨ ਮੋਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ। ਹੜ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਤੇ ਬੀਜੇਪੀ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਵਫਦ ਰਾਜਪਾਲ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਹੈ, ਸੂਬਾ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਲਈ ਮੁਆਵਜ਼ੇ ਦੀ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਸੁਨੀਲ ਜਾਖੜ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਰਾਜਪਾਲ ਬਨਵਾਰੀ ਲਾਲ ਪੁਰੋਹਿਤ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਕੇ ਮੈਮੋਰੈਂਡਮ ਸੌਂਪਿਆ ਤੇ ਪੀੜਤ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਲਈ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਢੁਕਵੇਂ ਮੁਆਵਜ਼ੇ ਦੀ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੋਸ਼ ਲਾਇਆ ਕਿ ਸੂਬੇ ਦੀ ਆਪ ਸਰਕਾਰ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਹੋਏ ਨੁਕਸਾਨ ਨੂੰ ਰੋਕਣ ਦੇ ਲਈ ਭਾਰੀ ਮੀਂਹ ਦੀ ਚੇਤਾਵਨੀ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਸਮੇਂ ਸਿਰ ਤੇ ਉਪਾਅ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਥਿਤ ਤੌਰ ਤੇ ਅਸਫਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਤੇ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲੀਡਰ ਸੁਨੀਲ ਜਾਖੜ ਦੇ ਨਾਲ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਸਨ ਰਾਜਪਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਦੇ ਲਈ, ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਲੀਡਰ ਪੁਰਾਣੇ ਕਾਂਗਰਸੀ ਹੀ ਸਨ। ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਟਕਸਾਲੀ ਲੀਡਰ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਏ। ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਲਾਪਰਵਾਹੀਆਂ ਕਰਕੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੜ੍ਹ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਵਿਗੜੇ ਹੈ, ਜੋ ਕਦਮ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਸਮੇਂ ਰਹਿੰਦੇ ਚੱਕਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਸੀਗੇ, ਜੋ ਕਿ ਇੱਕ ਨੋਰਮਲ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਹੈ ਹਰੇਕ ਸਾਲ ਮੌਨਸੂਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਬੰਨ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਬੰਦ ਹੈ ਜਾਂ ਸਫਾਈ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਡਰੇਨਸ ਦੀ ਜਾਂ ਦਰਿਆਵਾਂ ਦੇ ਕੰਢੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਰਨ ਦਾ ਜਿੱਥੇ ਕਿਤੇ ਵੀ ਕੰਮ ਸੀਗਾ ਉਹਨੂੰ ਚੈੱਕ ਕੀਤਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸਵਾਲ ਇਸ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਪੁੱਛ ਲਏ, ਅੱਜ ਗਵਰਨਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਵੀ ਇਸ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਜਵਾਬਦੇਹੀ ਲਈ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਸਕੇ ਵੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਭਗਵੰਤ ਮਾਨ ਜੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਲਾਪਰਵਾਹੀ ਕਰਕੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਨੁਕਸਾਨ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਜੋ ਕਿ ਰੋਕਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਸੀਗਾ।
सुनील जाखड़ ने राज्यपाल नाल मुलाकात तो बाद राजभवन के बाहर पत्रकारां नाल गलबात करदे कहा कि राज्यपाल नूं असीं बेनती कीती है कि सरकार तो आप सरकार तो जवाब मंगिया जाए ता जो पंजाब दे लोकां नूं पता लग सके कि किस तरह आप सरकार की अणगहली के कारण हड़ा कारण होए भारी नुकसान नूं रोकिया जा सकता सी। उन्होंने दोष लाया कि सरकार ड्रेनां की सफाई ते बन्नां नूं मजबूत करन समेत लोड़ींदे उपाय करन दे विच असफल रही है, जिस करके हड़ आ गए, कई खेतरां विच बीमारियां दे फैलण दा खतरा वध रहा है। मान सरकार नूं हुण तां नींद तों जागणा चाहीदा है, लोड़ींदे कदम चुकने चाहीदे ने। बीजेपी तो इलावा अकाली दल की गल कर लईए तो चंडीगढ़ विच अकाली दल का रोस मुजहरा भी वेखण नूं मिलिया। यूथ विंग ने चंडीगढ़ विच हड़ पीड़ितां नूं मुआवजे की मंग नूं लैके प्रदर्शन किया। मुख्यमंत्री भगवंत मान की रिहायश का घिराओ करने की कोशिश की, पर पुलिस ने उन्हां नूं राह दे विच ही रोक लिया। इस दौरान प्रदर्शनकारियां ते पुलिस दे विचाले हथोपाई हुई। पुलिस ने अकाली वर्करां नूं उत्थे ही बैरीकेड ला के रोक लिया। प्रदर्शनकारियां ने पुलिस ते लाठीचार्ज करन दे दोष भी लाए, इस कारण धरनाकारी सड़क ते बैठ गए। धरनाकारी मुख्यमंत्री नूं मंग पत्र देण ते अड़ गए सन। उन्होंने ने कहा कि जां तां 25 मैंबरां दा जत्था मुख्यमंत्री नूं मंग पत्र सौंपण लई जाएगा जां फिर सरकार दा कोई नुमाइंदा इत्थे आ के मंग पत्र लै के जावे। उन्हां नूं मंग पत्र देण जाणा सी, प्रशासन ने सानूं इत्थे बाहर ही डक रख्या। सो असीं बार बार बेनती की, जां तां सानूं उत्थे कोर कमेटी नूं यूथ कल्ड दे जाण दिओ जां उन्हां दे कोई नुमाइंदे आ जाण। पर जिहड़ी सरकार आ, मैं समझदा कांग्रेस ते आम आदमी पार्टी, उन्हां दा कोई नुमाइंदा, कोई भी नुमाइंदा आ लोकां दीआं भावनां वाले, आ लोगों की आवाज़ आ, हड़ पीड़ितों की, हड़ पीड़ितों की आवाज़ है। ये कोई साडा कोई जाति रौला नहीं, ये अपना साझा रौला लोगों की आवाज़ को लेने लिए, इनू मंग पत्र लेने लिए। ना तो सानू उत्थे जाण दिंदे ने, ना उन्हें नुमाइंदे आने, इसलिए असं हुण चंडीगढ़ प्रशासन के अधिकारी आए हैं। असं उन्होंने मंग पत्र दे रहे, बेनती करते हैं कि साडी पंजाबियों की हड़ पीड़ितों की आवाज़ उन्हें तक पहुँचा दे दें, साडा सुनेहा दे दें कि असी इन्हां दीआं धक्केशाहियां के डरांगे नहीं, जिहड़ी आवाज़ इत्थे चक देवांगे। पंजाब दे राजपाल बनवारी लाल पुरोहित एक दिन पहला जिथे पटियाला दे विच हड़ प्रभावित इलाकों का दौरा करन दे लई पहुंचे हुए सन, उत्थे ही हुण वीरवार नूं भी पंजाब दे वख-वख इलाकों दे विच दौरा करदे देखे गए। पंजाब दे फिरोजपुर ते जलंधर दे विच सतलुज दा पानी फिर कहर मचाउण लग्गिया है। लगातार कई इलाकों दे विच रोजाना मीह पै जांदा है। लोईयां खास दे पिंडां दे हालात तुहानूं दिखाउंदे हां, जिथे जिहड़ा हैगा गट्टा मुंडी कासू पिंड है, उहदे नाल लगदे 3-4 पिंड ने मुंडी चोलियां अते होर कई पिंड ने निक्के निक्के, उह सारे बर्बाद हो गए ने। सतलुज दे किनारे वसे हुए पिंड सन, पर इत्थे हुण दिखाई नहीं दिंदा कोई मकान, इत्थे हुण दिखाई नहीं दिंदा कोई खेत, ना ही कोई सड़क। असी खास कवरेज की है अज की खालस प्राइम स्टोरी दे विच, थानू असी ओ दिखावांगे, तुसी लोड़वंद लोकां दी मदद भी कर सकते हो। तुसी देख रहे हो, ये भी गट्टा मुंडी कासू दे ही घर ने, थोड़े वड्डे घर ने, अंदर पानी नहीं वड़िया, पानी तो बचा रहा है, पर इत्थे कहिंदे लोक रह रहे ने, हाले भी लोग रह रहे ने। ट्रैक्टर राही ये अपना जिहड़ा सर्वाइवल है वह करते हैं। इन्हां दे कोल राशन है जिहड़ा वह पूरा मौजूद है, इस करके घरां दे अंदर सिर्फ दिन कटी कर रहे ने, होर किते नहीं गए। घर थोड़े वड्डे होण करके, उच्चे होण करके इन्हां दा थोड़ा बचाव कहिंदे हो गया। पहलां जिवें इत्थे तुहानूं खेत दिखदे होणे, सड़कां दिखदियां होणियां, की कुछ हुंदा सी इत्थे? इत्थे झोना हुंदा सीगा, झोना मक्की हुंदी सी, कमाद हैगा सीगा, होर कुछ। सो सब कुछ ही बर्बाद हो चुक्या, जिथे आपां किश्ती च हुण जिथे एक समुंदर बनिया पिया किश्ती लै के आपां जा रहे हां, उस थान ते खेत होया करदे सन, झोना बीजा होया सी, मक्की है जिहड़ी, मक्की दे खेत दिखाई दे रहे ने पर पूरी तरह दे नाल बर्बाद हो चुके ने, मक्की मच गई है। गट्टा मुंडी कासू एक पिंड है जां इहदे अधीन काफ़ी इलाका आ जाता? पिंड भाने वाला वा, बाकी होर 4 बस्तियां वा, बहुत घर इत्थे डुब गए आ, ਤੇ ਕੋਈ ਰੋਡ ਵੀ ਗਿਆ, ਸਮਾਨ ਸਾਰਾ ਭਿੱਜ ਗਿਆ ਵਾ, ਕੋਈ ਤੂੜੀ ਨਹੀਂ ਬਚੀ, ਕੋਈ ਸੁੱਕਾ ਰਾਸ਼ਨ ਨਹੀਂ, ਬਿਸਤਰੇ ਸਭ ਭਿੱਜ ਗਏ। ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਰਹਿੰਦੇ ਹੁਣ, ਕਿੱਥੇ ਰਹਿ ਰਹੇ ਹੋ? ਅਸੀਂ ਕਦੀ ਬੰਨ ਤੇ ਆ ਜਾਈਦਾ, ਕਦੀ ਛੱਤਾਂ ਤੇ ਰਹਿ ਜਾਈਦਾ। ਛੱਤਾਂ ਤੇ ਰਹਿਣਾ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਔਖੇ ਦਿਨ ਕੱਢੇ ਨੇ ਇਹ? ਔਖੇ ਦਿਨ ਕੱਢੇ ਆ, ਬੜੇ ਔਖੇ ਦਿਨ ਛੱਤਾਂ ਤੇ ਤਾਂ। ਕਿਵੇਂ ਫਿਰ ਰੋਟੀ ਪਾਣੀ ਦਾ ਕਿਵੇਂ ਕਰਦੇ? ਰੋਟੀ ਪਾਣੀ 2-3 ਦਿਨ ਤਾਂ ਖਾਧਾ, ਇੰਨਾ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ, ਸਮਾਨ ਸਮੂਨ ਸੜਦੇ ਰਹੇ, ਕਮਲੇ ਹੀ ਹੋ ਗਏ ਵਿੱਚ, ਸੜਦੇ ਸੜਦੇ ਵੀ ਕੀ ਸਟੀਏ ਤੇ ਕੀ ਨਾ ਸਟੀਏ। ਠੀਕ ਹੈ, ਕਿੰਨੇ ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਪਾਣੀ ਆਏ ਨੂੰ ਇੱਥੇ? 15 ਦਿਨ ਹੋ ਹੀ ਚੱਲੇ ਪਾਣੀ। ਹਾਂ, 3 ਮੰਗਲਵਾਰ ਸੀ, ਉਸ ਰਾਤ ਪਾਣੀ ਆਇਆ ਸੀ, 2 ਵਜੇ ਟੁੱਟਿਆ ਸੀ ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਉੱਥੇ ਸੀ, ਸਾਰੇ ਪਰਿਵਾਰ, ਬਾਕੀ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਫੋਨ ਲਾ ਕੇ ਵੀ ਪਾਣੀ ਟੁੱਟ ਗਿਆ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਜਿੰਨਾ ਸਮਾਨ ਅਸੀਂ ਸੱਟਿਆ ਉੱਪਰ, ਬਾਕੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਤਾਂ ਰਹਿ ਗਿਆ ਭਿੱਜ ਭੁੱਜ। ਉਸ ਰਾਤ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਸੁੱਤੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣੇ ਕਿ? ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਸੁੱਤੇ, ਹਾਂਜੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਸੀ ਪਾਣੀ ਟੁੱਟ ਜਾਣਾ ਵਾ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਮਾਨ ਸੁੱਟਿਆ ਵੀ ਅਜੇ ਨਹੀਂ ਟੁੱਟਦਾ, ਨਹੀਂ ਟੁੱਟਦਾ,
उधर फिरोजपुर का हथाड़ वाला इलाका डुब रहा है। होरना दे नाल विद्यार्थी जथेबंदी सत्थ वालों फिरोजपुर के हड़ प्रभावित पिंडां दे लई राहत कैंप चलाया जा रहा है। पिछले 18 दिनों तो पशुओं के लिए चारे का कैंप मैडिकल ते वैटरनरी कैंप है जिहड़ा इन्हां नौजवानों दे वल्लों लाया गया है। असीं इस समय रोड़ां वाली बस्ती पिंड बंडाला जिला फिरोजपुर इत्थे खड़े हां। सो तुसीं वेख सकदे जी कि पिछे दरिया चल रहा है, आखिरी ढाणी है। ये जिस परिवार को ही आए हैं इन्हों का काम जोड़ा आ पशु पालन के किते के उत्ते निर्भर आ। जो इतने हड़ का पानी आया इन्हों का जोड़ा पशुओं का बरांडा वो डिग गया। तो अज असी इतने बेड़ी रही पहुंचे हाँ। तो इन घर के हालात देख लो, इन वीर कोई तीन तीन चार चार कनाल जमीन आ सिर्फ, तो घर दत्तों तक बदलने वाली ने। सो आप अजिहे इलाकों पर ध्यान देना चाहिए क्योंकि इन इलाकों ना तो कोई कवरेज मीडिया करता है, ना कोई पोलीटल पार्टी इतने आँदी है, ना कोई एन जी ओ आँदी है। सो इन वीर हालात देख सकते जी किरत कमाई करके खाने वाले लोग ने दरिया के कंडे दरिया ने इस बार इन्हों की फसल भी खराब की आ, इन्हों पशुओं का बरांडा भी सुटिया आ। इतने साढ़े को सुखमन वीर होनी पहुंचे ने सेव ह्यूमैनिटी फाउंडेशन वाले। आप कोशिश ये करा कि जो पानी उतरता तो इस परिवार की जिनी को मदद की जा सके, इन्हों कोई कमरे पखे पा के दते जा सकन, इन्ह पशुओं का कोई जड़ा कि टिकाणा सही तरीके बनाया जा सके। वाहेगुरू, मैं देख रहा कि लेंटर लगे पे ने, बस कंधा की लपाई तो दरवाजे लगने ना, थोड़ा खर्चा सारे से ना चालू हो जाऊ कमरे सारे, है ना। शहर से बैठ के है ना, बड़ी बड़ी गड्डिया च बैठ के है ना, एसी वाले कमरे च बैठ के एहसास नहीं होंगे कि पानी च जीना क्या होंगे। दरिया टुटा हुआ सारा, चारों पासे पानी ओ पानी है ना। सो बड़ी औखे तरीके नाल वीरों नी सेवा बिल्कुल ग्राउंड लेवल ते निभा रहे ने, जरूर साथ दो सारे इकट्ठे होके ना। ते हड़ बारे इलाकियां दे विच सिर्फ सत्थ जथेबंदी ही नहीं, पंजाब ही नहीं, भारत ही नहीं, दुनिया भर तो पता नहीं किन्ने क लोग ने जिहड़े दानी सज्जन ने, जथेबंदियां ने, ओ इत्थे लोकां दी सेवा दे विच जुटियां होईयां ने। उहनां दे विचों ही इक है यूनाइटेड सिक्स। इस संस्था दे जिहड़े इक प्रबंधक हैगे ने, इक डायरैक्टर, ओ पंजाबी अदाकार कलाकार गुरप्रीत ਘੁੱਗੀ ਵੀ ਹਨ। ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਘੁੱਗੀ ਨੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਦਾਅਵਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਭੂਗੋਲਿਕ ਤੌਰ ਤੇ ਦੇਖੀਏ ਤਾਂ ਦਰਿਆਵਾਂ ਦੀਆਂ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਬਜ਼ੇ ਕਰ ਲਏ ਨੇ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦਰਿਆ ਦਾ ਕੋਈ ਕਸੂਰ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਕਸੂਰ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਦਰਿਆ ਦੀ ਥਾਂ ਰੋਕਾਂਗੇ ਤਾਂ ਕਦੇ ਨਾ ਕਦੇ ਤਾਂ ਉਹ ਚੜ ਕੇ ਆਵੇਗਾ ਹੀ ਆਪਣੀ ਥਾਂ ਤੇ। ਸੋ ਭੂਗੋਲਿਕ ਤੌਰ ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਪੱਖ ਹੈ ਉਹ ਕਾਫੀ ਮੈਟਰ ਕਰਦਾ। ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਤੋਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਮਿਸ਼ਨ ਹੁਣੇ ਹੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ 1 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ, ਮਿਸ਼ਨ ਕਿਰਤੀ। ਸੋ ਕਿਰਤੀ ਨੂੰ ਵੀ ਇਸ ਮਿਸ਼ਨ ਅੱਜ ਸਮੇਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜਿਆ ਜਾਏਗਾ। ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹੜੇ, ਉਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਅਗਰ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰਵਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਬਜਾਏ ਕਿ ਕੈਸ਼ ਉਹਦੀ ਮਦਦ ਕਰਨ ਦੇ, ਜਿੱਦਾਂ ਅਸੀਂ ਲੁਧਿਆਣਾ ਤੋਂ ਇਹ ਮਿਸ਼ਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਵੀ ਗਿਆ ਸਾਂ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਕੁਛ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਟੋ ਈ ਰਿਕਸ਼ਾ ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਦਿੱਤੇ ਸੀ, ਵੈਲਡਿੰਗ ਸੈੱਟ ਦਿੱਤੇ ਸੀ, ਸਿਲਾਈ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਸੀ। ਸੋ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਅਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਸੁਝਾਅ ਵੀ ਮੰਗੇ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਹੋਰ ਛੋਟੇ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਏ ਜਾ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਔਰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਹੁਣੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਔਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਔਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ ਉੱਤੇ ਵੀ ਧਿਆਨ ਦੇਵੇ। ਕੋਈ ਬੱਚੀ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿ ਰਹੀ ਸੀ ਬੇਟੀ ਕੋਈ ਕਿ ਮੈਂ ਪਾਰਲਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ, ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਹੈ। ਜੇ ਕੋਈ ਧੀਆਂ ਲੱਗਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਇਸ ਕੰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਅਗਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੁਛ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਦਾ ਸਾਧਨ ਬਣਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਕਸਰ ਵਿਆਹਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੱਚੀਆਂ ਸੱਜ ਧੱਜ ਕੇ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਤੇ ਇਹਦੇ ਤੇ ਵੀ ਆਪਾਂ ਵਿਚਾਰ ਕਰਾਂਗੇ। ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਸੁਝਾਅ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਉਹਨਾਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਯੂਨਾਈਟ ਸਿੱਖ ਸੰਸਥਾ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਪੰਜਾਬ ਸਮੇਤ ਹਰਿਆਣਾ ਤੇ ਹਿਮਾਚਲ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਉੱਤਰਾਖੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸੰਸਥਾ ਦੀ ਸੇਵਾ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਕੁਦਰਤ ਦੀ ਮਾਰ ਪਈ ਹੈ ਉੱਥੇ ਉੱਥੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਡੀ ਟੀਮ ਜਾਵੇਗੀ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਘਰ ਟੁੱਟਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰਾਂ ਦੀ ਮੁਰੰਮਤ ਪਹਿਲ ਦੇ ਆਧਾਰ ਤੇ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਘਰ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਢਹਿ ਢੇਰੀ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਨਵੇਂ ਬਣਾਏ ਜਾਣਗੇ। ਮੌਸਮ ਸਾਫ਼ ਹੋਣ ਤੇ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਜਾਊਗਾ। ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਹਰ ਮਦਦ ਪਹੁੰਚਾਈ ਜਾਵੇਗੀ। 500 ਤੋਂ ਵੱਧ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਯੂਨਾਈਟਡ ਸਿੱਖਸ ਦੀਆਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਪਰ ਇਸ ਵੇਲੇ 500 ਤੋਂ ਵੱਧ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਰੰਤਰ ਸੇਵਾ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। 10,000 ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਏਕੜ ਜ਼ਮੀਨ ਜਿਹੜੀ ਖਰਾਬ ਹੋਈ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਟੇਕਰ ਕਰਨਾ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਪਲਾਨ ਬਣ ਰਿਹਾ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ 25,000 ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਰਿਵਾਰ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੋਇਆ, 1,00,000 ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੋਕ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਇਹਦੇ ਤੋਂ ਹੜ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੋਏ ਨੇ। ਉਹ ਸਾਰਾ ਡਾਟਾ ਤਿਆਰ ਕਰਕੇ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਹੈ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਸਿੱਖਸ ਪਹੁੰਚਾ ਰਿਹਾ ਜੀ।
पंजाब तो इलावा हिमाचल की गल कर लईए तां इत्थे भी लगातार मौसम विभाग ने जोरदार मीह की चेतावनी जारी की हुई है। हाले दो तीन दिन होर मीह पैण की पूरी भविखबाणी जारी की गई है। इत्थे किन्नौर जिले दे विच इक हादसा वापरिया है, पिकअप ट्रक सतलुज दरिया दे विच डिग पिया जिस कारण तीन व्यक्तियों की मौत होने का खदशा है। बुधवार रात नूं इह घटना वापरी है जिहदे विच औरत जख्मी हो गई। ट्रक विच चार जने सवार सन, सारे जानी पिंड दे रहण वाले सन। निचार इलाके दे विच जानी लिंक रोड तों ट्रक नदी दे विच डिग पिया। ट्रक ड्राइवर जीवन सिंह, उसकी पत्नी चंपा देवी ते एक होर औरत अनीता कुमारी नदी दे विच रुड़ गए, जबकि राजकुमारी गड्डी तो फिसल के पहाड़ी इलाके दे विच फस गई। उसनू हस्पताल दे विच भर्ती करवाया गया है। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वीरवार नू किसानां दे लई कई अहम ऐलान किए, जिन्हां दे विच सब तो अहम ऐलान यह रहा कि एक छत हेठा ही किसानों नू खेती नाल संबंधित सारियां जरूरी चीज़ां मिलणगियां। इस दे लई उन्होंने किसान समृद्धि केंद्र का उद्घाटन किया। देश दे विच परचून खाद दीआं दुकानां नू प्रधानमंत्री किसान समृद्धि केंद्र दे विच तब्दील कर दिता गया है। राजस्थान के सीकर पहुंचे हुए मोदी ने कहा कि उन्होंने सरकार देश के किसानों के मोढ़े नाल मोढ़ा जोड़ के खड़ी है। एक जनतक प्रोग्राम दे विच वख-वख विकास प्रोजैक्टां दा नींह पत्थर रखदिआं होइआं उन्होंने खास ऐलान किया। प्रधानमंत्री ने कहा कि 1,25,000 प्रधानमंत्री किसान समृद्धि केंद्र देश नूं समर्पित किए गए ने। ते प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यह भी दावा किया कि जिहड़ी दूसरे मुल्कां दे विच यूरिया हैगी है, यूरिया की एक बोरी किसानां नूं बहुत ही महंगे भाव से मिलती है, किते किते तां 3,000 की मिलती है, वह भारत दे विच किसानां नूं 266 रुपयां की मिल जाती है। पीएम किसान सम्मान निधि दुनिया की सबसे बड़ी योजना है जिसमें किसानों के बैंक खातों में सीधे पैसे ट्रांसफर किए जाते हैं। आज की 14वीं किस्त को जोड़ दें तो अब तक 2,60,000 करोड़ रुपये, 2,60,000 करोड़ से भी ज्यादा रुपये किसानों के बैंक खाते में सीधे भेजे गए हैं। पंजाबियों के लिए वड्डी राहत भरी खबर है कि मुलाजमान की हड़ताल खत्म हो चुकी है, सारे दफ्तर खुल चुके ने। सरकार दे नाल नाल जनता नूं भी सुख दा सां आया है। सूबे भर विच चल रही सरकारी मुलाजमान की हड़ताल खत्म हो गई है। रूपनगर के विधायक दिनेश चड्डा की कार्रवाई के खिलाफ यह हड़ताल चल रही सी। पंजाब दे विच डीसी दफ्तरां तों लैके तहसीलां तक मुलाजमान की हड़ताल नूं वीरवार नूं खत्म कर दिता गया। मुलाजमान ने सारे दफ्तरां दे विच कामकाज सुचारू ढंग दे नाल शुरू कर दिता है। रोपड़ के विधायक दिनेश चड्डा दे सुनेहे तो बाद मुलाजमान ने हड़ताल खत्म करने का फैसला लिया। विधायक दे वल्लों जिहड़ा ए वीडियो है वह अपने सोशल मीडिया अकाउंट तो सांझा किया गया, जिस दे विच विधायक दिनेश चड्डा कहिंदे हुए सुनाई दे रहे ने कि जे मैं जाने अनजाने दे विच किसी दा दिल दुखाया होवे तां माफ़ी तां नहीं मंगी, कहिंदे वी मैं ये जाण बुझ के नहीं किया। सो जिहड़े हड़ताली मुलाजमे लगातार मंग कर रहे सी कि दिनेश चड्डा माफ़ी मंगण, जो उन्होंने साड़ी हद तक की है माफ़ी तां नहीं मंगी, एक दो शब्द पोले पोले जे कहे ने, उस तो बाद मुलाजमान ने हड़ताल वापस लै ली है। डिप्टी कमिश्नर दफ्तर एसोसीएशन ने चिट्ठी जारी करके दस्या कि हलका विधायक दिनेश चड्डा दे वल्लों 18 जुलाई नूं तहसील दफ्तर रूपनगर ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਚਨਚੇ ਚੈਕਿੰਗ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਰਕਾਰੀ ਕਰਮਚਾਰੀਆਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਣ ਸਨਮਾਨ ਨੂੰ ਠੇਸ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦੇ ਰੋਸ ਵਜੋਂ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਰੂਪਨਗਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਲਮ ਛੱਡੋ ਹੜਤਾਲ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ, ਜਿਸ ਦਾ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਨੇ ਸਮਰਥਨ ਕੀਤਾ। ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਹਲਕਾ ਵਿਧਾਇਕ ਦਿਨੇਸ਼ ਚੱਡਾ ਨੇ ਆਪਣੇ ਫੇਸਬੁੱਕ ਤੋਂ ਵੀਡੀਓ ਮੈਸੇਜ ਰਾਹੀਂ ਕਰਮਚਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਭਰੋਸਾ ਦਿਵਾਇਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਰਮਚਾਰੀਆਂ ਦੇ ਮਾਣ ਸਨਮਾਨ ਨੂੰ ਠੇਸ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦਾ ਕੋਈ ਇਰਾਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਜਥੇਬੰਦੀ ਨੇ ਸਹਿਮਤੀ ਪ੍ਰਗਟਾਈ ਹੈ। ਆਮ ਪਬਲਿਕ ਦੇ ਹਿੱਤਾਂ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਵਿੱਚ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਅਤੇ ਹੜ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸਥਿਤੀ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਵਿੱਚ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਕਲਮ ਛੱਡੋ ਹੜਤਾਲ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਹਿੱਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਪਸ ਲਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਪਰ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਾਰ-ਵਾਰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮੇਰਾ ਚੈਕਿੰਗ ਕਰਨ ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਮਕਸਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਠੇਸ ਪਹੁੰਚਾਉਣਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਨਾ ਤਾਂ ਸੀ ਤੇ ਨਾ ਤਾਂ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸਤਿਕਾਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਹੀ ਵੋਟਾਂ ਪਾ ਕੇ ਮੈਨੂੰ MLA ਵੀ ਬਣਾਇਆ, ਤੁਸੀਂ ਹੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਸਰਕਾਰ ਵੀ ਬਣਾਈ ਹੈ। ਸੋ ਮੈਂ ਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਠੇਸ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦਾ ਮਕਸਦ ਸੀਗਾ ਤੇ ਹੁਣ ਵੀ ਮੈਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦਾ ਕਿ ਹੁਣ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਠੇਸ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਵੀ ਮਕਸਦ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਤਿਕਾਰਿਤ ਹੋ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਕੰਮ ਤੇ ਵਾਪਸ ਆਓ ਤੇ ਕੰਮ ਤੇ ਵਾਪਸ ਆ ਕੇ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਮਿਲ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਿਹਤਰ ਸੇਵਾਵਾਂ ਦੇਈਏ।
दिल्ली दे विच संसद दा मानसून सैशन चल रहा है। लोक सभा ते राज सभा दोवें थावां ते हंगामे ते हंगामे हो रहे ने। इस दरमियान जिहड़ा सांसदां दा प्रदर्शन चल रहा है उस दे विच वीरवार नूं पंजाब दे मुख्यमंत्री भगवंत मान भी शामिल होए। मुख्यमंत्री ने केंद्र सरकार ते निशाना साधदिआं आम आदमी पार्टी दे राज सभा मैंबर संजय सिंह नूं पूरे मानसून सैशन लई सस्पेंड कीते जाण दे कदम दी आलोचना कीती है। मां ने कहा कि केंद्र सरकार लोकां दी आवाज दबण दे विच लगी हुई है। राहुल गांधी दी लोक सभा मैंबरशिप रद्द करन दा वी मान ने विरोध कीता। मणिपुर मामले ते बोलदिआं कहा कि इस सब सरकार दीआं नाकामियां दा नतीजा है। मणिपुर दे विच तां राष्ट्रपति राज लाउणा चाहीदा है। जब ये डेमोक्रेसी के मंदिर को ऐसे चला रहे देश में वही हालत हम ऐसे कह रहे हैं कि नफरत की राजनीति देश के लिए घातक सिद्ध होगी। आज मणिपुर में हो रहा है, इनकी नफरत की राजनीति का वो नतीजा है मणिपुर में। और शायद आपको भी नहीं पता होगा मणिपुर का राज्यपाल कौन है, ये आपका पता होगा ना, बंगाल का भी पता होगा, तमिलनाडु का भी पता होगा, केरला का भी पता होगा, तेलंगाना का भी पता होगा, दिल्ली का भी पता होगा। तो अब राज्यपाल क्या कर रहे हैं वहाँ पे, हमें तो बात बात पर कह रहे हैं तुम्हारा बजट सेशन नहीं होने दूंगा, तुम्हारा ये बिल नहीं मैं पास करूंगा, इस पे साइन नहीं करूंगा। तो अब राज्यपाल कहाँ क्या कर रहे हैं वहाँ, तो केंद्र की तरफ से एक प्रतिनिधि है वहाँ पे, उसने लॉ एंड ऑर्डर बताना होता है। तो हमारे तो यहाँ कोई पंजाब में छोटी मोटी घटना हो जाए तो एक मिनट में राज्यपाल कह देते हैं, चिट्ठी निकाल देते हैं, ये क्या हो रहा है। तो अभी मणिपुर में क्या हो रहा है इसके बारे में कोई किसी को खबर नहीं है। संगरूर दे लहरा गागा दे विच एक वड्डा हादसा वापरिया। सफाई दौरान सीवरेज कर्मचारियों नूं गैस चढ़ गई जिस कारण एक व्यक्ति की मौत हो गई ते दो बेहोश हो गए। उन्हां नूं गंभीर हालत विच हस्पताल लिजाया गया। सीवरेज की सफाई करने वाले एक सफाई सेवक सुखविंदर सिंह हैप्पी मैन हॉल दे विच उतरिया, उसनूं गैस चढ़ गई। उन्हूं बचाउण लई एक होर सफाई सेवक सोनू उतरिया तां उन्हूं भी गैस चढ़ गई। तीजे कर्मचारी दे नाल भी अजिहा ही होया। वाटर सप्लाई ते काम करदे बेलदार प्रमोद कुमार ने जदों बचाउण दी कोशिश कीती तां उह भी गैस चढ़न करके सीवर च डिग पिया। उस तों बाद चौथे कर्मचारी नरेश कुमार ने अपने मुंह ते रुमाल बन के लोकां दी मदद नाल बड़ी जद्दोजहद तों बाद तिन्ने सफाई सेवकां नूं सीवरेज दे मैन होल तों बाहर कढ़िया। गंभीर हालत विच हस्पताल लिजाया गया जिथे सुखविंदर सिंह हैप्पी दी मौत हो गई। विनोद कुमार ते सोनू दी नाजुक हालत नूं देखदे होए उन्हां नूं होर हस्पताल विच रैफर कर दिता गया। नरेश कुमार नूं भी मुढली सहायता दित्ती गई है, उसकी हालत खतरे तों बाहर है। यूके रहिंदे पंजाबी नौजवान अवतार सिंह उर्फ खंडा दी मृतक दे पंजाब लियाउण दी मंग वाली पटीशन ते केंद्र सरकार ने पंजाब ते हरियाणा हाई कोर्ट दे विच अपना जवाब दाखल कर दिता है जिहड़ा कि परिवार दे लई असहण योग है। पटीशन ते जवाब दिंदिआं केंद्र सरकार ने कहा कि उन्हां कोल अवतार सिंह खंडा दी भारतीय नागरिकता दा कोई सबूत जां दस्तावेज़ नहीं है। खंडा दी भैण जसप्रीत कौर ने 15 जून नूं अपने भरा खंडा दी बर्मिंगम सिटी हस्पताल दे विच मौत हो जाण तों बाद उसदी मृतक दे भारत लियाउण दे लई पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट का दरवाजा खड़काया सी। मंग कीती सी कि मोगा दे विच संस्कार करके उसके भरा की आखिरी इच्छा पूरी की जाए, यानी कि अवतार सिंह खंडा दी मृतक देह नूं लंडन तो पंजाब लियाउण दी इजाजत दित्ती जावे। खंडा दी मां चरणजीत कौर उमर 65 साल ते भैण जसप्रीत कौर 32 साल ने अंतिम संस्कार विच शामिल होण दे लई यूके जाण वास्ते भी वीजे दी अर्जी दित्ती है। उन्हां नूं उम्मीद है कि हमदर्दी दे आधार ते उन्हां नूं वीजा दित्ता जावेगा। उन्हां ने ही खंडा दी देह नूं भारत वापस लियाउण दे लई पहलां हाईकोर्ट तक पहुँच कीती सी, हालांकि परिवार नूं लोड़ींदी मंजूरी नहीं मिली है, मामला विचार अधीन है। दूसरे पासे बरतानिया दी वैसट मिडलैंड्स पुलिस अवतार सिंह खंडा दी मौत दी जांच कर रही है क्योंकि खालिस्तानी समर्थक खंडा दे परिवारिक मैंबर जां फिर उहदे आसपास रहिंदे लोक ने जिहड़े जां फिर कई सिख जथेबंदियां ने उहनां ने अवतार सिंह खंडा नूं जहर दे के मारन दा खदशा प्रगटाया है। हालांकि वैसट मिडलैंड पुलिस दे मुताबिक हाले जांच चल रही है, कुछ भी शक्की है जिहड़ा उह नहीं मिलिया जां मिलिया इस दी पुष्टि नहीं कीती जा सकदी। स्थानक पुलिस ने इन्ना जरूर कहा है कि अवतार सिंह खंडा दी हस्पताल दे विच मौत हुई है। मोहाली पुलिस ने दो वड्डे मुद्दयां नूं लै के एक अहम प्रैस कॉन्फ्रेंस कीती। एक मुद्दा कतलकांड दे नाल जुड़िया होया सी, दूसरा हथियारां दी सप्लाई दे नाल। मोहाली पुलिस ने दावा कीता है कि हथियारां दी सप्लाई करन वाले मेन सप्लायर नूं गिरफ्तार कीता है। उस नूं 24 नजायज़ हथियारां अते 12 जिंदा कारतूसां दे नाल गिरफ्तार कीता गया है। दोषी विक्रांत पनवर 4 गैंगां नूं हथियार सप्लाई कर चुक्या है। हथियारां दा इह मेन सप्लायर है। पंजाब हरियाणा ते चंडीगढ़ दे विच वध तों वध गैंगस्टरां नूं हथियार सप्लाई करदा सी। पुलिस ने कहा कि उम्मीद है कि आने वाले दिनों दे विच 10 होर हथियार बरामद हो जाएंगे। यूपी ते मेरठ तो लिया गए सन। मोहाली पुलिस नूं एक वड्डी कामयाबी जिहड़ी मिली है जिहदे तहत असीं 24 नजायज़ असले जिहड़े रिकवर किए हैं,
जिहड़ा मेन मॉड्यूल सीगा जिहड़ा पंजाब दे हरियाणा दे विच गैंगस्टर्स नू वैपन सप्लाई करता सीगा, वन ऑफ द मेन मॉड्यूल सीगा इह विक्रांत पनवर उर्फ विक्की ठाकुर, इस ये मॉड्यूल दा इहदा सरगना सीगा, इहनू गिरफ्तार किया ते इहनू मॉड्यूल नू बस्ट किया। हजे तक दी साडी पुछगिछ तो यह करीब चार गैंग्स नू तां ऑलरेडी सानू आइडेंटिफाई हो चुके ने जिन्हां नू इह वैपन सप्लाई करता सीगा। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਧਿਆਨ 'ਚ ਹੋਏਗਾ ਜਿਹੜਾ ਝਾਂਪੁਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਐਕਸਟੋਰਸ਼ਨ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਕੇਸ ਸੀਗਾ, ਹਾਂਜੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪ੍ਰਿੰਸ ਰਾਣਾ ਨਾਮ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਸੀ ਨੋਮੀਨੇਟ ਹੋਇਆ ਜਿਹੜਾ ਬਾਹਰ ਬੈਠ ਕੇ ਕਰਾ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ, ਉਹ ਉਸ ਦੀ ਸਾਡੀ ਪੁੱਛਗਿੱਛ ਦੌਰਾਨ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦੀਪਕ ਰਾਣਾ ਨਾਮ ਦਾ ਬੰਦਾ ਆਇਡੈਂਟੀਫਾਈ ਕੀਤਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਉਹ ਬੰਦਿਆਂ ਨੇ ਵੈਪਨ ਲਿੱਤੇ ਸੀਗੇ। ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਵੈਪਨ ਲਿੱਤੇ ਸੀਗੇ ਉਹਦੀ ਇਹਦੀ ਪੁੱਛਗਿੱਛ 'ਚ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਕਲੀਅਰ ਹੋਇਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਵਿਕਰਾਂਤ ਔਰ ਵਿੱਕੀ ਠਾਕੁਰ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਵੋਲਵਡ ਹੈ, ਵੈਪਨ ਦਾ ਮੇਨ ਸਪਲਾਇਰ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤਾ। ਦੂਸਰਾ ਮਸਲਾ ਅੰਨੇ ਕਤਲਕਾਂਡ ਦੀ ਗੁੱਥੀ ਨੂੰ ਸੁਲਝਾਉਣ ਦਾ ਹੈ। ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਦਾਅਵਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਕਤਲਕਾਂਡ ਦੀ ਗੁੱਥੀ ਸੁਲਝਾ ਲਈ ਗਈ ਹੈ। 16 ਜੁਲਾਈ ਦੀ ਦਰਮਿਆਨੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਥਾਣਾ ਸਿਟੀ ਖਰੜ ਦੇ ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਂਦੀ ਸਰਪੰਚ ਕਲੋਨੀ ਦੇ ਦੋ ਅਣਪਛਾਤੇ ਵਿਅਕਤੀਆਂ ਨੇ ਅਨੁਜ ਦਾ ਉਸਦੇ ਘਰ ਅੰਦਰ ਦਾਖਲ ਹੋ ਕੇ ਗੋਲੀਆਂ ਮਾਰ ਕੇ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਤੇ ਉਸ ਸਾਥੀ ਨੂੰ ਪੁਨੀਤ ਨੂੰ ਜ਼ਖਮੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। ਮੁਲਜ਼ਮਾਂ ਦੀ ਪਛਾਣ ਉਜਵਲ ਭਾਰਦਵਾਜ ਉਰਫ ਉੱਜੀ ਤੇ ਕਰਨਦੀਪ ਸ਼ਿਓਰਨ ਵਜੋਂ ਹੋਈ ਹੈ। ਕਤਲ ਦਾ ਕਾਰਨ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਹਾਲ ਦੀ ਘੜੀ ਨਿੱਜੀ ਰੰਜਿਸ਼ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਤੇ ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਹੀ ਇਨਵੋਲਵ ਸੀ ਵਾਰਦਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਫਾਇਰਿੰਗ ਐਕਚੁਅਲੀ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ 'ਤੇ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਰੀਜ਼ਨ ਸੀਗਾ ਕਾਰਨ ਸੀਗਾ ਉਹ ਨਿੱਜੀ ਰੰਜਿਸ਼ ਸੀਗੀ। ਕਰੀਬ ਅੱਜ ਤੋਂ ਸਾਲ ਕੁ ਪਹਿਲਾਂ 10 ਕੁ ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਕਰੀਬ ਲਾਸਟ ਆਫ 2022 ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਅਨੁਜ ਦੇ ਕੁਛ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮਿਲ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕੁੱਟਮਾਰ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਜਿਹਦਾ ਇਹ ਬਦਲਾ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸੀ। ਉਸ ਬਦਲੇ ਦੇ ਤਹਿਤ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਨੂੰ ਅੰਜਾਮ ਦਿੱਤਾ। ਸਲਮਾਨ ਖਾਨ ਨੂੰ ਧਮਕੀਆਂ ਦੇਣ ਤੇ ਸ਼ੁਭਦੀਪ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲਾ ਕਤਲਕਾਂਡ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ NIA ਨੂੰ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਸਫਲਤਾ ਮਿਲੀ ਹੈ। NIA ਨੇ ਗੈਂਗਸਟਰ ਲਾਰੈਂਸ ਬਿਸ਼ਨੋਈ ਤੇ ਗੋਲਡੀ ਬਰਾੜ ਦੇ ਇੱਕ ਸਾਥੀ ਨੂੰ UAE ਤੋਂ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰਨ ਦਾ ਦਾਅਵਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। NIA ਹੁਣ ਵਿਕਰਮ ਬਰਾੜ ਨੂੰ ਦੁਬਈ ਤੋਂ ਭਾਰਤ ਲਿਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਗੈਂਗਸਟਰ ਵਿਕਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਉਰਫ ਵਿਕਰਮ ਬਰਾੜ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੇ ਹਨੂਮਾਨਗੜ੍ਹ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਪੀਲੀਬੰਗਾ ਕਸਬੇ ਨੇੜੇ ਡਿੰਗਾ ਪਿੰਡ ਦਾ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਵਿਕਰਮ ਬਰਾੜ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਥਿਆਰਾਂ ਦੀ ਤਸਕਰੀ ਅਤੇ ਜਬਰੀ ਵਸੂਲੀ ਦੇ ਮਾਮਲਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸ਼ਾਮਲ ਹੈ। ਵੱਖ-ਵੱਖ ਸੂਬਿਆਂ ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ 11 ਮਾਮਲਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋੜੀਂਦਾ ਸੀ। ਪੰਜਾਬ, ਹਰਿਆਣਾ, ਰਾਜਸਥਾਨ ਤੇ ਦਿੱਲੀ ਸਮੇਤ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਸੂਬਿਆਂ ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਦੇ ਆਧਾਰ ਤੇ ਬਰਾੜ ਵਿਰੁੱਧ 11 ਲੁੱਕਆਊਟ ਨੋਟਿਸ ਜਾਰੀ ਕੀਤੇ ਗਏ ਸਨ। NIA ਸਪੈਸ਼ਲ ਕੋਰਟ ਦਿੱਲੀ ਵੱਲੋਂ ਬਰਾੜ ਖਿਲਾਫ ਗੈਰ ਜ਼ਮਾਨਤੀ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਵਾਰੰਟ ਜਾਰੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ। NIA ਦੀ ਜਾਂਚ ਮੁਤਾਬਕ ਵਿਕਰਮ ਬਰਾੜ ਨੇ ਸਿੱਧੂ ਮੂਸੇਵਾਲੇ ਦੇ ਕਤਲ ਨੂੰ ਅੰਜਾਮ ਦੇਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੋਲਡੀ ਬਰਾੜ ਦੀ ਮਦਦ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਸਲਮਾਨ ਖਾਨ ਨੂੰ ਧਮਕੀ ਦੇਣ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਲਾਰੈਂਸ ਦੇ ਖਾਸ ਵਿਕਰਮ ਬਰਾੜ ਦਾ ਨਾਮ ਵੀ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਸੀ। ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਵਿਕਰਮ ਬਰਾੜ ਦੁਬਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਲਾਰੈਂਸ ਦਾ ਗੈਂਗ ਚਲਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਤੇ ਹੁਣ ਉਸ ਨੂੰ ਭਾਰਤ ਲਿਆਂਦਾ ਜਾਵੇਗਾ। NIA ਨੇ ਬਰਾੜ ਨੂੰ ਅੱਤਵਾਦੀ ਮੰਨਦਿਆਂ ਉਸਦੇ ਖਿਲਾਫ UAPA ਤਹਿਤ ਅੱਤਵਾਦੀ ਧਰਾਵਾਂ ਅਧੀਨ ਹੀ ਕੇਸ ਦਰਜ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਪਟਿਆਲਾ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਵਾਰਦਾਤ ਦੀ ਖਬਰ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਸਰਹੰਦ ਰੋਡ ਤੇ ਸਥਿਤ ਪਿੰਡ ਝਿੱਲ ਦੇ ਨੇੜੇ ਸ਼ਹੀਦ ਊਧਮ ਸਿੰਘ ਨਗਰ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿਨ ਦਿਹਾੜੇ ਮਾਂ ਪੁੱਤ ਦਾ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਦੋਵਾਂ ਦੀਆਂ ਲਾਸ਼ਾਂ ਘਰ ਦੇ ਬਾਥਰੂਮ 'ਚੋਂ ਬਰਾਮਦ ਹੋਣ ਤੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਨਸਨੀ ਫੈਲ ਗਈ। ਸੂਚਨਾ ਮਿਲਣ ਤੇ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਮੌਕੇ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਦੋਵਾਂ ਦੀਆਂ ਲਾਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਕਬਜ਼ੇ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਪੋਸਟਮਾਰਟਮ ਹਾਊਸ ਭੇਜ ਕੇ ਜਾਂਚ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਦੋਵਾਂ ਦੀ ਪਛਾਣ 50 ਸਾਲਾ ਜਸਵੀਰ ਕੌਰ ਤੇ 27 ਸਾਲ ਦੇ ਹਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੱਗੀ ਵਜੋਂ ਹੋਈ ਹੈ। ਘਟਨਾ ਦੀ ਸੂਚਨਾ ਮਿਲਦੇ ਹੀ SP ਸਿਟੀ ਮੁਹੰਮਦ ਸਰਫਰਾਜ਼ ਆਲਮ, DSP SHO ਅਤੇ ਫੋਰੈਂਸਿਕ ਟੀਮ ਮੌਕੇ ਤੇ ਪਹੁੰਚੇ। ਫੋਰੈਂਸਿਕ ਟੀਮ ਨੇ ਨਮੂਨੇ ਲਏ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੁਲਿਸ ਟੀਮ ਨੇ ਘਟਨਾ ਦੀ ਜਾਂਚ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ। ਪੁਲਿਸ ਟੀਮ ਕਤਲ ਦੀ ਹਰ ਪਹਿਲੂ ਤੋਂ ਜਾਂਚ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਕਤਲ ਦਾ ਸੁਰਾਗ ਮਿਲ ਗਿਆ। ਦੋਸਤ ਤੇ ਹੀ ਮਾਂ ਪੁੱਤ ਦਾ ਕਤਲ ਕੀਤੇ ਜਾਣ ਦਾ ਸ਼ੱਕ ਜਿਹੜਾ ਪੁਲਿਸ ਉਹ ਜਤਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਹਾਲੇ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਖਬਰਾਂ ਪੜੇ ਜਾਣ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ। ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਦੋਸਤ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੱਕ ਹੈ ਕਤਲ ਕਰਨ ਦਾ ਉਹ ਸੱਚ ਹੀ ਸਾਬਿਤ ਹੋਵੇ। ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੇ ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਰੋਡ ਤੇ ਇੱਕ ਤੇਜ਼ ਰਫ਼ਤਾਰ ਬੱਸ ਨੇ ਐਕਟਿਵਾ ਸਵਾਰ ਬਜ਼ੁਰਗ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ ਟੱਕਰ ਮਾਰ ਦਿੱਤੀ। ਟੱਕਰ ਹੁੰਦਿਆਂ ਹੀ ਬਜ਼ੁਰਗ ਸੜਕ ਤੇ ਡਿੱਗ ਪਿਆ। ਬੱਸ ਚਾਲਕ ਨੇ ਬ੍ਰੇਕਾਂ ਨਹੀਂ ਲਗਾਈਆਂ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ ਐਕਟਿਵਾ ਸਮੇਤ ਕਰੀਬ 15 ਫੁੱਟ ਤੱਕ ਘੜੀਸਦਾ ਹੋਇਆ ਮੁੱਖ ਸੜਕ ਤੇ ਲੈ ਗਿਆ। ਸਰੀਰ ਬਜ਼ੁਰਗ ਦਾ ਬੁਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੁਚਲਿਆ ਗਿਆ, ਲਾਸ਼ ਤੇ ਟੁਕੜੇ ਟੁਕੜੇ ਹੋ ਗਏ। ਅਗਲੀ ਖਬਰ ਵੀ ਲੁਧਿਆਣਾ ਤੋਂ ਹੀ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਇੱਕ ਲਾਪਤਾ ਹੋਇਆ ਬੱਚਾ 8 ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਮਿਲ ਗਿਆ ਹੈ। ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੇ ਅਗਵਾ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੇ ਥਾਣਾ ਟਿੱਬਾ ਦੇ ਅਧੀਨ ਪੈਂਦੇ ਇਲਾਕੇ ਵਿੱਚ ਸਾਹਿਲ ਨਾਮ ਦਾ ਬੱਚਾ 17 ਜੁਲਾਈ ਤੋਂ ਲਾਪਤਾ ਸੀ। ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਦਿੱਤੀ ਸੀ। ਬੱਚੇ ਦੀ ਭਾਲ ਲਈ ਪੁਲਿਸ ਤੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਪੋਸਟਰ ਵੀ ਲਾਏ। ਆਖਿਰਕਾਰ ਲੁਧਿਆਣਾ ਬੱਸ ਸਟੈਂਡ ਤੋਂ ਬੱਚਾ ਮਾਪਿਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਗਿਆ ਹੈ। ਕਿਸੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਸਾਈਕਲ ਸਵਾਰ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਉਸ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਚਾਚਾ ਦੱਸਦਿਆਂ ਨਾਲ ਲਿਜਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਤੇ ਬੱਸ ਸਟੈਂਡ ਤੋਂ ਹੀ ਉਹ ਬੱਚਾ ਉਸ ਬਜ਼ੁਰਗ ਕੋਲੋਂ ਵੀ ਗੁਆਚ ਗਿਆ ਸੀ ਤੇ ਬੱਚਾ ਉੱਥੇ ਭਟਕ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਅਗਲੀ ਖਬਰ ਵੀ ਲੁਧਿਆਣਾ ਤੋਂ ਹੀ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਢੰਡਾਰੀ ਪੁਲ ਤੇ
अज तड़के एक कंटेनर पलट गया। साइकिल सवार नूं बचाउण दी कोशिश करदे हुए हादसा वापरिया। ड्राइवर टैल सिंह नूं मामूली सट्टां लगियां ने, कंटेनर भी बुरी तरह नुकसानिया गया है। जम्मू कश्मीर के श्रीनगर तो खबर है जिथे तीन दहाकियां तो वध दे वक्फे तो बाद शिया भाईचारे ने गुरु बाजार तो डल गेट रोड से मुहर्रम का जलूस कढ़िया, जिस विच सैकड़े लोगों ने शमूलियत की। जम्मू कश्मीर प्रशासन के वलों इजाजत मिलने तो बाद भाईचारे के मैंबरों ने जलूस कढ़िया। अधिकारियों ने जलूस नूं रुझेवें वाले लाल चौंक इलाके विचों लंघन लई सवेरे 6 बजे तो सवेरे 8 बजे तक 2 घंटे का समा दिता सी। लोग सवेरे 5:30 बजे ही गुरु बाजार च इकट्ठे हुए। 90 दे दहाके विच कश्मीर दे विच अतवाद फैलन तो बाद मुहर्रम का जलूस नहीं कढ़िया गया सी। सरकार विरोधी गठजोड़ इंडिया के सांसद मैंबर 29 ते 30 जुलाई नूं मणिपुर का दौरा करनगे, जिहड़ा कि हिंसा तो इस वक्त सब तो वध प्रभावित सूबा है। 3 मई तो नस्ली हिंसा नाल प्रभावित उत्तर पूर्वी सूबे की स्थिति का जायजा इंडिया के मैंबरां दे वल्लों लिया जाएगा। वफद दे विच 20 तो वध MP शामिल हो सकते हैं। राज्यसभा दे विच केंद्रीय गृह राज मंत्री अजय कुमार मिश्रा ने देश भर दे विच लापता लड़कियां ते औरतां बारे एक रिपोर्ट पेश की, जिस विच कई वड्डे खुलासे हुए ने। ओह वक्खरी गल है कि केंद्रीय गृह राज मंत्री अजय कुमार मिश्रा उस पुत दा प्यो है जिसने लखीमपुर खीरी दे विच किसानां समेत पत्रकार नूं कुचल के दरड़ के मार दिता सी, पर अज भी भारत सरकार इस नूं कैबिनेट च बिठा के बैठी है। खैर, अजय कुमार मिश्रा दी रिपोर्ट दे विच सामने आया कि चंडीगढ़ दे विचों रोजाना 3 तों 4 कुड़ियां जां औरतां गायब हो रहियां ने, लापता हो रहियां ने। अंकड़े बहुत ही डराउण वाले ने, चिंताजनक ने। 18 साल तो घट ते 18 साल तो वध उम्र दे हिसाब नाल श्रेणी मुताबिक ये रिपोर्ट है जिहड़ी ओह बनाई गई है। 3 सालां दे विच 18 साल तो घट उम्र दीआं लड़कियां दे लापता होण दे 921 मामले सामने आए ने पूरे देश दे विच, सारे चंडीगढ़ दे विचों। ते 3 सालां दे विच 18 साल तो वध उम्र दीआं 3669 औरतां लापता होईआं ने, ते जे औसत कढ़ी जावे तां रोज़ाना 4 कुड़ियां लापता हो रहीआं ने। श्रेणी दे विच दिल्ली, जम्मू ते कश्मीर तो बाद तीजा केंद्र चंडीगढ़ दा आउंदा है, जिथे सब तो वध औरतां लापता हो रहीआं ने। यानी कि सब तो वध दिल्ली दे विच, फिर जम्मू कश्मीर विच, तीजे नंबर ते चंडीगढ़ दे विच। राहत दी गल है कि पंजाब दा नंबर काफ़ी पिछे है, सब तो घट औरतां लापता होण वाले सूबियां दे विचों है पंजाब दा नंबर। बुलेटिन दे विचों कुछ खास ते वड्डियां खबरां पूरे भारत ते पूरी दुनिया तो। संसद के दोवें सदनां दे विच अज भी मणिपुर मुद्दे ते हंगामा हुंदा रहा। अज हंगामा कुछ रोह दे विच जापिया। मणिपुर बारे सरकार दे रुख खिलाफ विरोधी पार्टियां दे मैंबर अज काले कपड़े पाके संसद पहुंचे। कांग्रेस दे कौमी प्रधान मल्लिकार्जुन खड़गे ने अपने चैंबर दे विच हमख्याली पार्टियां दे लीडरां दे नाल रणनीति ते चर्चा कीती। मणिपुर मुद्दे ते सरकार दे रुख दा विरोध करन दे लई विरोधी गठजोड़ इंडियन नैशनल डेवलपमेंट इनकलूसिव अलायंस, यानी कि इंडिया दीआं पार्टियां दे सारे संसद मैंबर काले कपड़े पाके संसद विच पहुंचे, चाहे उहदे विच कांग्रेस दे MP होण, आम आदमी पार्टी दे होण, TMC दे होण, जां फिर होर जिहड़ियां गठजोड़ वालियां पार्टियां ने, उन्हां दे सब ने काले रंग दे कपड़े पाए सन। विरोधी गठजोड़ दे सांसद मैंबरां ने कहा कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी दे वल्लों संसद विच मणिपुर मुद्दे ते हुण तक कोई बयान नहीं दिता गया। इस दे विरोध विच इंडिया दीआं पार्टियां दे सारे संसद मैंबरां ने काले कपड़े पा के संसद च जाण दा फैसला लिया। राज सभा दे विच विरोधी धिर दे लीडर मल्लिकार्जुन खड़गे ने संसद भवन दे चैंबर दे विच विरोधी धिर दे लीडरां दे नाल पूरी मीटिंग करके अगे की करना है उस ते चर्चा कीती। काले कपड़े पा के गए ने जिहड़े संसद मैंबर इंडिया दे, उन्हां नूं जिहड़ा हैगा सत्ता धिर ने जवाब भी दिता। केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने इस बारे विरोधी धिर नूं जवाब दिंदिया कहा कि अजिहे गंभीर विशे दा सियासीकरण कीता जा रिहा है, भारत दी पछाण दा सवाल है। गोयल ने कहा कि काले कपड़े पहनण वाले लोकां नूं इह समझ नहीं आ रहा कि अज देश दी वध रही ताकत की है। कहिंदे जिन्हां दे मन विच काला है, जिन्हां दे शरीर विच काला है, उन्हां दे दिल विच की छुपिया होएगा, की दिल विच काला है, की काला धन छुपिया होया, उन्हां दे कारनामे की ने जो दिखाउणा नहीं चाहुंदे। यानी कि तिखा तंज कसदिआं कहा कि जिन्हां ने काले कपड़े पाए होए ने, की उन्हां दा मन काला नहीं होवेगा। कारगिल विजय दिवस मौके देश दे लई जाना वारन वाले फौजियां नूं श्रद्धांजलि दिंदिआं भारत दे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा कि भारत अपना माण तान ते गौरव कायम करन लई कंट्रोल रेखा उलंघना करन दे लई वी तैयार है। सिंह ने आम लोकां नूं सद्दा दित्ता कि अजिहे हालातां दे विच सुरक्षा बलां दी हमायत करन दे लई तैयार रहिण। केंद्रीय मंत्री ने रूस यूक्रेन जंग दी मिसाल दिंदिआं कहा कि जंग लग्गिआं 1 साल तों वध दा समां हो गया, क्योंकि इस विच आम लोक वी शामिल ने। कारगिल जंग भारत ते थोपी गई सी। रक्षा मंत्री दरअसल कारगिल जंगी यादगार विखे 24वें कारगिल दिवस मौके पहुंचे हुए सन ते इस मौके ही बोल रहे सन। पाकिस्तान ने रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह दी टिप्पणी दी निखेधी कीती है। उन्हें कहा कि जंग भड़काउण वाली बयानबाजी है, राजनाथ सिंह दी खेतरी शांति ते स्थिरता दे लई खतरा है।
भारत राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने न्यायपालिका दे नाल जुड़े लोगों नूं न्यायिक अमल दे विच तेजी लियाउण दे लई काम करदे आ देश दे लई इक मिसाल पैदा करन दा सद्दा दित्ता। राष्ट्रपति मुर्मू उड़ीसा हाईकोर्ट दी स्थापना दे 75 साल पूरे होण मौके रखे समागम नूं संबोधन कर रहे सन। इस मौके राष्ट्रपति ने कारगिल विजय दिवस दे नायकां नूं वी याद कीता। अपने पितरी राज दी 3 रोजा फेरी ते पहुंचे हुए राष्ट्रपति मुर्मू ने जंग दौरान देश दे लई बलिदान देण वाले सलामती दस्तियां नूं श्रद्धांजलि वी कीती। उड़ीसा नाल संबंधित पदमा पाणी आचारियां नूं वी याद कीता जिन्हां नूं कारगिल जंग दे विच मिली शहादत तों बाद महावीर चक्कर दे नाल सन्मानिया गया सी। विदेशी मामलियां बारे भारत दी संसदी स्टैंडिंग कमेटी ने सरकार नूं कहा कि उह भारत दे विच अस्थिरता ते तनाव फैलाउण वाले मुल्कां दे खिलाफ खित्ते दे होर गुआंढियां दे नाल एक सुर दे विच आवाज़ बुलंद करन। रल के भारत दे गुआंढी मुल्कां नूं तरजीह देण दी नीति तहत कमेटी ने कहा कि मुल्क नूं 3 दहाके तों वध समें तों अपने नजदीकी गुआंढी मुल्क तों दहशती हमलियां अस्थिरता ते तनाव दा लगातार सामना करना पै रहा है। लोक सभा दे विच कल रखी गई रिपोर्ट च कमेटी ने कहा कि भारत नूं खित्ते दे होर मुल्कां नाल सहयोग वधा के काम करना चाहीदा तां जो अजिहा माहौल बनाया जा सके कि उह देश विरोधी सरगर्मियां च शामिल मुल्कां खिलाफ एक सुर च बोल सकण, अतवाद दे टक्कर लई कदम उठाए जा सकण। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा कि प्रधानमंत्री सकत्रेत ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सीकर समागम दे विच उन्हां दा पहला तो तय भाषण देने का प्रोग्राम हटा दिता है। इस दे नाल ही पीएमओ मुताबिक गहलोत नूं समागम दे लई रस्मी तौर ते सद्दा दिता गया सी पर मुख्यमंत्री दफ्तर ने दस्सिया कि उह इहदे विच शामिल नहीं हो सकणगे। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने जिवें ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दे प्रोग्राम चो उन्हां दे संबोधन नूं हटाउण दा इल्जाम लाया गया तां पीएमओ ने भी जवाब दिता कि तुहानूं बुलाया गया सी, प्रधानमंत्री दे समागम दे विच बुलाया गया सी पर तुहाडे पैर दे विच सट लगी सी, तुसीं उदों बीमार सी। मोदी अज सीकर शहर दे विच प्रोग्राम दे विच वख-वख विकास प्रोजेक्टां दा नींह पत्थर रखण पहुंचे हुए सन। इस दरमियान राजस्थान दे मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने इह इल्जाम लाया है। इथे पहुंचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किसानां दी भलाई दे लई कई ऐलान कीते। सिक्किम तो खबर है जिथे सरकार ने अपने कर्मचारियों नूं 12 महीने की जनेपा छुट्टी देने का फैसला लिया है, पहला घट हुंदी सी। जम्मू कश्मीर तो खबर है जिथे श्रीनगर के लाल चौंक तो 3 दहाकियां तक रोक लगन तो बाद अज मुहर्रम का जलूस कढ़िया गया। कर्नाटका दे सीएम सिद्धारमैया ने दस्सिया कि भारी मीह नाल उन्हां दे सूबे विच हुण तक 30 लोगों की मौत हो चुकी है। कांग्रेस दी साबका प्रधान सोनिया गांधी ने आम आदमी पार्टी दे राज्यसभा मेंबर संजय सिंह दे संसद विच जारी प्रदर्शन ते कहा कि मेरा समर्थन तुहाडे नाल है, यानी कि सोनिया गांधी ने भी आम आदमी पार्टी दे इस सांसद नूं समर्थन दिता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दावा किया है कि उन्हां दे तीसरे कार्यकाल दे विच भारत विश्व दीआं 3 सब तों वड्डीआं अर्थव्यवस्थावां दे विच शामिल होवेगा, यानी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लोकां दे दिमाग दे विच बिठाउण दी कोशिश कर रहे ने कि 2024 दे विच वी साडी ही सरकार आ रही है ते उह सब तों खुशहाल सरकार होवेगी। बिहार तो खबर है जिथे कटिहार जिले दे विच बिजली दे नाकस प्रबंधां दे खिलाफ रोस मुजहरा कर रहे प्रदर्शनकारियों नूं खदेड़न दे लई पुलिस ने गोलीबारी की। इस दौरान 34 साल दे इक नौजवान की मौत हो गई जबकि 2 होर गंभीर जख्मी हो गए। अगली खबर भी यूपी तो ही है जिथे गुजरात पुलिस की टीम ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के आधार कार्ड नाल छेड़छाड़ करने के दोष हेठ मुजफ्फरपुर जिले के एक व्यक्ति नूं गिरफ्तार किया है। मुजफ्फरपुर के SSP राकेश कुमार ने दस्सिया कि अर्पणा दुबे उर्फ मदन कुमार नूं जिले के सादतपुर इलाके तों गिरफ्तार किया गया है। SSP ने दस्सिया कि मुलजम जिले के गरीबा गांव पिंड दा रहण वाला है। कांती पुलिस थाने अधीन पेंदे सादतपुर के एक कॉलेज तो ग्रेजुएशन डिग्री कर रहा सी। मुलजम ने एक वैबसाइट से आधार कार्ड नाल छेड़छाड़ की सी। IP एड्रेस के आधार से उसका पता लाया गया। मुलजम ने दोवां लीडरां दीआं जन्म तरीकां नूं बदलिया ते आधार कार्ड से मौजूद होर जानकारी दे नाल छेड़छाड़ की। SSP ने दस्सिया कि गुजरात पुलिस अगले दी कार्रवाई दे लई मुलजम नौजवान अपने नाल लै गई है। यात्रा दे नाल जुड़ियां दो अहम खबरां ने। सब तो पहली खबर टाटा ग्रुप दी मालकी वाली एयर इंडिया दे नाल जुड़ी हुई है। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਏਅਰਲਾਈਨ ਹੈ ਉਹ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਲਾਸ ਏਂਜਲਸ ਅਤੇ ਬੋਸਟਨ ਦੇ ਲਈ ਉਡਾਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਦੀ ਯੋਜਨਾ ਬਣਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਸੂਤਰਾਂ ਮੁਤਾਬਕ ਕੰਪਨੀਆਂ ਦੇ ਲਈ ਵੱਖ ਵੱਖ ਪੱਖਾਂ ਦੀ ਘੋਖ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਏਅਰਲਾਈਨ ਮੌਜੂਦਾ ਸਮੇਂ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ 5 ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਦੇ ਲਈ ਸਿੱਧੀਆਂ ਉਡਾਣਾਂ ਚਲਾਉਂਦੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਸ਼ਿੰਗਟਨ DC, ਨਿਊਯਾਰਕ, ਨਿਊਜਰਸੀ, ਸ਼ਿਕਾਗੋ ਤੇ ਸੈਨ ਫਰਾਂਸਿਸਕੋ ਸ਼ਾਮਲ ਨੇ। ਦੂਸਰੀ ਖਬਰ ਇੰਡੀਗੋ ਏਅਰਲਾਈਨ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਜਿਸ ਦੇ 2 ਪਾਇਲਟਾਂ ਦੇ ਲਾਇਸੈਂਸ ਹਵਾਬਾਜ਼ੀ ਰੈਗੂਲੇਟਰੀ DGCA ਨੇ ਮੁਅੱਤਲ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ।
डीजीसीए ने सुरक्षा नियमों की उल्लंघना करने वाले इन्होंने दो पायलटों के लाइसेंस मुअत्तल किए ने। सीनियर अधिकारी के मुताबिक यह मामला पिछले महीने अहमदाबाद हवाई अड्डे से जहाज उतरन वेले का है। डायरेक्टोरेट जनरल ऑफ सिविल एविएशन ने पायलट इन कमांड का लाइसेंस 3 महीने जबकि सह पायलट का लाइसेंस 1 महीने के लिए सस्पेंड किया है। बंगलुरु तो 15 जून को अहमदाबाद जा रहे इंडिगो के हवाई जहाज के उतरन समय उसका पिछला हिस्सा जमीन के नाल खह गया सी, जिस तों बाद डीजीसीए ने मामले की जांच शुरू कर दी सी। जांच पूरी होने तक नवे पायलटों नूं उड़ाण दी इजाजत ना देण दा हुक्म दिता सी। विश्व दीआं खबरां दे विच सब तों पहला नीदरलैंड तों खबर है जिथे 3000 कारां लजा रहे समुद्री जहाज नूं अग लग गई जिहदे विच भारती दी मौत हुई है ते 20 जणे जख्मी होए ने। नीदरलैंड दे तट तों करीब 3000 कारां नूं लजा रहे मालवाहक जहाज दे विच अग लगण कारण भारती चालक दल दे मैंबर दी मौत हो गई, 20 जणे होर जख्मी हो गए ने। डच तट रक्षा कारण चेतावनी दित्ती कि अग बुझाउण दी कारवाई कई दिनां तक चल सकदी है। अग मंगलवार दी रात 199 मीटर पनामा रजिस्टर्ड फ्री मेंटल हाईवे ते लगी जो जर्मनी तो मिस्र वल जा रहा सी। कई चालक दल दे मैंबरां ने समुद्र दे विच छाल मार के जान बचाई। नीदरलैंड विच भारतीय सफारतखाने ने सोशल मीडिया पोस्ट दे विच कहा कि अग लगन कारण भारतीय नागरिक की मौत हो गई है। असी कहिंदे उत्तरी सागर विच जहाज फ्री मेंटल हाईवे दे नाल जुड़ी घटना तो बहुत दुखी हां। चीन ते असिद्धा हमला करदे होए भारत दे कौमी सुरक्षा सलाहकार अजीत डोवाल ने कहा कि ब्रिक्स गठजोड़ संयुक्त राष्ट्र के दहशतगर्दी विरोधी पाबंदियों के विशेष प्रबंध तहत अतवादियों से उन्होंने प्रोक्सी वजो विचरण वालों सूचीबद्ध करने के लिए मिलकर काम कर सकता है। डोवाल ने नाल ही जोर दिता कि अजिही प्रक्रिया सियासत के दोहरे म्यारां तो मुक्त होनी चाहती है। डोवाल ब्रिक्स मुल्कां दे कौमी सुरक्षा सलाहकारां दी इक मीटिंग नूं संबोधन कर रहे सन। इस मौके चीन के विदेश मंत्री वांग यी भी हाजिर सन। उन्हां नूं हाल विच किनगैंग दी थां ते मुड़ तों विदेश मंत्री लाया गया है। पछमी अमरीकी मुल्क नीजोर तों खबर है जिथे फौज ने तख्त पलट कर दिता है, राष्ट्रपति नूं हिरासत दे विच लै लिया, देश दे सारे बॉर्डर सील कर दिते ने। वड्डी खबर नीजोर मुल्क तों आई है। सिंगापुर तों वी वड्डी खबर है जिथे 20 सालां दे विच यानी कि 2 दहाकें दे विच पहली वारी किसी औरत नूं फांसी दी सजा दित्ती जाएगी। मनुखी अधिकार कारकुनां दा कहना है कि लंघे 2 दहाकें दे विच अजिहा होण वाला है। 45 सालां दी सारी देवी जमानी ते 2018 दे विच 30 ग्राम नशीले पदार्थां दी तस्करी दा आरोप है। उह सिंगापुर दी रहिण वाली है यानी कि महिला ते नशा तस्करी दा दोष लाउंदे होए उसनूं फांसी दी सजा देण दा ऐलान कीता गया है। एमरजेंसी बुलेटिन दे विच थोड़े सब तों इजाजत चाहुंदे हां। तुसीं सारे अपना ध्यान रखिओ। सवेर दीआं खबरां च फिर मिलांगे। धन्नवाद।